इट्स मी श्रुति मिश्रा एंड वेलकम टू माय चैनल। जैसे कि मेरे बहुत से सब्सक्राइबर्स हैं और मेरे व्यूअर्स हैं, ज़्यादातर मुझसे पूछते रहते हैं कोई पिगमेंटेशन की क्रीम, कोई डार्क स्पॉट्स की क्रीम मैं उनको रिकमेंड करूँ। मैंने बहुत सारी क्रीम्स के रिव्यू भी शेयर किए हुए हैं अपने चैनल पे, जिनका लिंक मैं दे दूँगी आपको अपने स्क्रीन में, आप देख सकते हैं। आज मैं उन्हीं लोगों के लिए स्पेशली लेके आई हूँ एक ऐसी क्रीम। आई नो ये मेडिकेटेड क्रीम है, थोड़ी एक्सपेंसिव है, लेकिन इसका रिज़ल्ट काफ़ी इफ़ेक्टिव था, इसीलिए मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ इसका रिव्यू। मेला ग्लो रिच डी पिगमेंटेशन एंड ग्लो रिस्टोरेशन क्रीम। गाइस, ये क्रीम स्पेशली है पिगमेंटेशन डार्क स्पॉट्स के लिए, जो कि फेस पे दाग धब्बे हो जाते हैं और होंठ के पास से जो ब्लैकनेस हो जाती है, ये स्पेशली उसी के लिए काम करती है। ये 20 ग्राम का ट्यूब, इसका प्राइस गाइस 415 रुपीज़ है। इसकी शेल्फ लाइफ 3 ईयर्स की है, 3 ईयर्स तक आप इसको यूज़ कर सकते हैं। अगर पैकेजिंग की बात करें फ्रेंड्स, तो ये कुछ इस तरीके के बॉक्स में आता है। अंदर इस तरीके का पैकिंग है और ट्यूब जो है वो मैं बहुत यूज़ कर चुकी हूँ। सॉरी, कैप इसका खो गया मुझसे। मैंने इसको काफ़ी यूज़ किया है, मुझे बीच में दाग धब्बे बहुत हो गए थे, यूज़ किया इसलिए ये खाली हो गया है। मैं दोबारा इसको परचेज़ करूँगी। इसकी पूरी डिटेल मेंशन की गई है एंड साइड में भी सब कुछ किस तरीके से यूज़ करना है सब कुछ मेंशन किया गया है। अब मैं रीड करती हूँ कि प्रोडक्ट क्लेम क्या करता है। मेगा ग्लो रिच इज अ कॉम्प्रिहेंसिव chemical formula with effective depigmenting action that lighten the dark spots patches and help maintain even skin tone। मतलब कि ये आपके जो फेस पे डार्क स्पॉट्स, डार्क पैचेस हो गए हैं, उनको इवन करेगा, पिगमेंटेशन को लाइट करेगा, जैसे कि मैंने स्टार्टिंग में ही बता दिया था। अब मैं रीड करती हूँ कि प्रोडक्ट को यूज़ कैसे करना है। Clean your face, gently massage Mela Glow Rich over affected area suggested by professional. Avoid contact with eyes, eyelid area, nostril area close to mouth. For best result, apply twice a daily or recommended by professional until desired result are achieved. क्रीम आपको पूरे फेस पे नहीं लगानी है। जहाँ पे आपको पिगमेंटेशन हो गई है, डार्क स्पॉट्स हो गए हैं, वैसे आप यूज़ कर सकते हैं, या फिर जैसे भी आपको आपके फिजिशियन ने बताया है आप उसको इस तरीके से यूज़ करें। मुझे ये डॉक्टर ने रिकमेंड की थी एंड आप देख सकते हैं कि उन्होंने लिखा है इस पर कि रात पे, तो मैं इसको सिर्फ रात पे ही लगाती थी, क्योंकि उन्होंने मना किया था कि इसको लगा के आपको धूप में नहीं जाना, वरना ये इतना अच्छा रिजल्ट नहीं देगी। क्रीम काफ़ी एक्सपेंसिव है, दिन में 3 से 4 बार नहीं लगाई जा सकती, इसलिए मैं हाईली रिकमेंड करूँगी कि अगर आप लगा भी रहे हो तो उसको रात में लगाओ, क्योंकि रात में ज़्यादा अच्छे से क्रीम काम करती है। इंग्रेडिएंट्स की बात करें फ्रेंड्स, तो ये कोई हर्बल प्रोडक्ट नहीं है, ये केमिकल प्रोडक्ट है, मेडिकेटेड प्रोडक्ट है, मतलब कि डॉक्टर रिकमेंड करते हैं, तो इसमें कोई भी हर्बल इंग्रेडिएंट्स नहीं हो सकते, बहुत सारे केमिकल मिक्स किए गए हैं। प्रोडक्ट की डिटेल अब मैं शेयर कर रही हूँ अपना पर्सनल एक्सपीरियंस इस प्रोडक्ट के बारे में। गाइस, ये क्रीम मैंने सिर्फ 1 मंथ यूज़ करी थी। मुझे डार्क स्पॉट्स थे, पिगमेंटेशन जैसी प्रॉब्लम मुझे नहीं है, इसलिए मैं बता नहीं सकती, लेकिन डार्क स्पॉट्स की प्रॉब्लम थी। मैंने बहुत सारी क्रीम ट्राई की थी, उससे मार्क्स लाइट तो हो जाते थे, पर मतलब फेस क्लीन नहीं होता था। इस वजह से मैंने डॉक्टर को दिखाया कि मैंने यूज़ की, मैंने 1 मंथ यूज़ किया एंड मेरे सारे जो डार्क स्पॉट्स थे वो बिल्कुल क्लियर हो गए। मतलब जहाँ पे स्पॉट्स होता था मैं वहीं पे इसको लगाती थी एंड एट द एंड रिजल्ट ये हुआ कि ये मुझे बिल्कुल अच्छे से काम करी एंड मेरे जो डार्क स्पॉट्स बिल्कुल क्लीन हो गए। अब मैंने इसको यूज़ करना बंद कर दिया है, क्योंकि मेरे फिजिशियन ने भी बोला था कि इसको उतने ही दिन यूज़ करना है जितने दिन आपको प्रॉब्लम है। मतलब कि ऐसा नहीं है कि डेली पर्पस क्रीम है कि आप इसको डेली लगाएं, सिर्फ जब आपको प्रॉब्लम है आप तभी यूज़ कर सकते हो। रिकमेंड करने की बात करें फ्रेंड्स, तो ये प्रोडक्ट मैं रिकमेंड करूँगी उन लोगों को जिनको डार्क स्पॉट्स हैं, पिगमेंटेशन है, बट मैं चाहूँगी कि आप किसी फिजिशियन से इसके बारे में सलाह भी ले लें, क्योंकि मेडिकेटेड प्रोडक्ट है। बॉक्स में मेंशन भी किया गया है कि फिजिशियन के कहने पर ही यूज़ करें। ये तो था मेरा शॉर्ट सा रिव्यू मेला ग्लो रिच डीपिगमेंटेशन एंड ग्लो रिस्टोरेशन क्रीम। आई होप आपको मेरा वीडियो हेल्पफुल लगा होगा, मेरा वीडियो पसंद आया होगा। अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आया है तो प्लीज़ उसे लाइक करें एंड शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ रेड बटन को प्रेस करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए एंड बगल में लगा हुआ बेल बटन उसको प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल देन